عليه وسلم أربع من كنا فيه كان منافقا خالصا من كانت فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها إذا اؤتمن خان وإذا حدث كذب وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر كما قال عليه الصلاة والسلام. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا چار عادتیں جس شخص کے اندر ہوں گی وہ منافق ہے خالص، اور اگر کسی کے اندر ان چاروں میں سے کوئی ایک عادت ہے تو اس کے اندر نفاق کی اسی قدر عادت موجود ہے حتیٰ کہ وہ اس کو چھوڑ دے تب وہ کامل مومن ہوگا. وہ یہ ہے کہ جب اس کو امانت سونپی جائے تو اس میں خیانت کرے، اور جب بولے تو جھوٹ بولے، اور جب عہد کرے تو عہد کو توڑ دے، اور جب بحث ہو بات چیت ہو کسی مسئلے میں تو وہ بد کلامی فحش گوئی زبان درازی اور گالی گلوچ کرے. نفاق اصلاً تو یہ ہے کہ اندر ایمان نہ ہو، اندر کفر ہو اور انسان اسلام کا اظہار کرے، اس کو منافق کہتے ہیں، اور اس عادت کو نفاق کہتے ہیں. مدینہ منورہ میں یہ نفاق وجود میں آیا کیونکہ اسلام کو طاقت ملنے لگی، اور وہ اسلام کو دل سے نہیں چاہتے تھے لیکن اسلام کی طاقت کی وجہ سے اس سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے اسلام کا اظہار کر لیا انہوں نے، اور اندر کفر تھا. تو ان کی کچھ عادتیں ہوتی تھیں، وہ یہی عادتیں ہیں. اس حدیث شریف میں یہی فرمایا جا رہا ہے، مومن کو ڈرایا جا رہا ہے کہ تمہارے اندر یہ عادتیں نہیں ہونا چاہیے. مومن ان عادتوں والا نہیں ہوتا، یہ منافقوں کی عادت ہوتی ہے. اب کسی کے اندر یہ عادت ہے تو منافق اس والا، اس درجے والا منافق تو نہیں کہا جائے گا وہ، لیکن عملی اعتبار سے وہ منافق جیسا عمل کر رہا ہے، اس کو ڈرنا چاہیے. مومن کا عمل ایسا نہیں ہوتا ہے. اور اگر دیکھا جائے اور جائزہ لیا جائے تو یہ چاروں عادتیں آج کل ہماری سوسائٹی میں عام ہیں، ہمارے اندر عام ہیں، جو مسلمان کہے جاتے ہیں. پہلی بات کیا بتائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب اس کو امانت سونپی جائے تو وہ امانت میں خیانت کرے. امانت کیا چیز ہے؟ امانت جو ہم لوگوں کے یہاں مشہور ہے وہ یہ ہے کہ کسی نے آپ کو کوئی سامان دیا، کوئی ڈبہ دیا اور کہ یہ رکھ لیجیے صاحب، پھر وہ لینے آئے تو ہم نے کہا لیجیے آپ کی امانت. اگر آپ نے اس میں نکال لیا تو خیانت کی، اور اگر ویسا کا ویسا ہی لوٹا دیا تو وہ امانت داری ہے. تو یہ اردو میں ہم لوگ اس کو صرف سمجھتے ہیں امانت، لیکن جو عربی کا لفظ ہے امانت وہ اس سے زیادہ عام ہے. امانت کا مطلب ہوتا ہے بھروسہ، آپ کے اوپر بھروسہ کیا جا رہا ہے. امانت سونپی جا رہی ہے آپ کو، مطلب آپ کے اوپر اعتماد کیا جا رہا ہے، بھروسہ کیا جا رہا ہے. اب کوئی سا بھی بھروسہ ہو امانت، اب آپ اس بھروسے کو توڑ دیں، اس کا خیال نہ رکھیں اور اس کو پھر رنج ہو، وہ امانت میں خیانت. اب راز ہے، کوئی راز بتا رہا ہے کسی کو تو یہ امانت ہے. اب راز کو محفوظ رکھنا یہ امانت داری، اور راز کو فاش کر دینا. اور فاش کیسے کرتے ہیں؟ آپ میں ایک بات بتاتا ہوں تمہارے کان میں، کسی کو مت بتانا، فلاں آدمی نے یہ بات کہی. پھر وہ بھی ایسے ہی کہتا ہے ایک بات بتاتا ہوں، تو کسی کو نہیں بتا. پورے
आम हो जाती है पूरे मुआशरे को। कहा मैंने तो बस एक को बताई, तो ये भी अमानत है, राज। किसी ने कोई मशवरा लिया आपसे, तो मशवरा ले रहा है क्यों, आप पर एतमाद कर रहा है, भरोसा कर रहा है, ये सही राय देगा। आपको मालूम है इसके लिए इस काम करने में फायदा है, तो आपने उसमें फायदा उसका था सामने वाले का, लेकिन उसमें कुछ आपका नुकसान था थोड़ा सा। आपको इस शख्स से फायदा उठाना था, तक मत जा तू, तो तुझे वहां जाने से कोई फायदा नहीं। आपने उसकी मसलहत नहीं देखी, अपनी मसलहत देखी, ये चला जाएगा तो मैं काम किससे लूंगा, तो उसको कह दिया मत जा तू, तेरे लिए बेहतर नहीं है। हालांकि इसका फायदा जाने में था, एक मिसाल दे रहा हूँ मैं, कोई सी भी कहीं जाने का, तो आपने के लिए मत जा, तो खयानत की, क्योंकि वो आपके पास आया था कि मुझे खैर की बात बताएंगे, मशवरा देंगे, तो अब आपका चाहे नुकसान होता आप उसके फायदे की बात बताते आप उसको, तो अमानतदारी ये है। अमानत ओहदा है, आपको कोई ओहदा दिया, अब आप ओहदे का ख्याल नहीं रख रहे हैं, ड्यूटी है, अमानत है, ड्यूटी आप अदा नहीं कर रहे हैं, तो ये सारी अमानतें हैं। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने मोमिनों के बारे में फरमाया वल्लज़ीन हुम लिअमानातिहिम वअहदिहिम राऊन, मोमिन अपने अहद का और अपनी अमानतों का ख्याल करते हैं, और अमानत ज़ाया करना ये कयामत के करीब होने की अलामत है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा ज़ुय्यतिल अमानतु फ़ंतज़िरिस सा'ा, जब अमानत ज़ाया की जाए तो क़यामत का इंतज़ार करो। पूछा गया अमानत कैसे ज़ाया होगी हज़रत, क़ाइला उस्सिदल अम्रु इला ग़ैर अहली फ़ंतज़िरिस सा'ा, जब ना अहल लोगों को जिनके अंदर सलाहियत नहीं है, काबिलियत नहीं है उस चीज़ की, उनको वो काम सौंप दिया जाए, वो ओहदा दे दिया जाए, तो फिर वो क़यामत का इंतज़ार करो, क्योंकि वो अमानतदार है नहीं, उनको आपने सौंपा वो अमानतों को ज़ाया कर रहे हैं। कोई सा भी हो, छोटी बड़ी अमानत हो, अल्लाह की अमानत, ये दीन को अल्लाह की अमानत का है, इन्ना अरदनल अमानता, तो अल्लाह की भी अमानत है, मखलूक की अमानत है, तो अमानतदारी इंसान के लिए बड़ी कीमत है, वैल्यू है, मॉरल बड़ी, इससे इंसान की अजीम कीमत हो जाती है, उसका फर्क पड़ जाता है, ये सारी चीज़ें इंसान को कीमती बनाती हैं। तो अमानतदार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह सिफत थी, ज़माना जाहिलियत से ही आप मारूफ थे, जब इस्लाम का नुज़ूल नहीं हुआ था तब भी लोग आपको सादिकुल अमीन कहते थे, कि ये शख्स धोखा नहीं देगा, ये शख्स गलत बात नहीं बताएगा। इसीलिए जब आप काबे में गए और लड़ाई हो रही थी हजर अस्वद को रखने की, तो ये फैसला हुआ था कि अगले दिन जो काबे में सबसे पहले आएगा वो फैसला कर देगा उसकी बात मानी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे, सब लोग का चेहरा दमक गया, कहने लगे ये सादिक अमीन है, इसका तो फैसला मंजूर है, सब लोग खुश थे कि ये सही राय देगा, और वाकई फिर आपने कैसी राय दी, सारे कबीले वाले पकड़ लें इसका किनारा चादर का, सबको वो लड़ाई रुक गई, किसी एक के हिस्से में आपने ली लिया था, फिर उठा कर क्या सारे कबीले वालों का लड़ना था कि हम रखें यहाँ तक। अमानतदार अगर कोई शख्स है तो वो बड़ी कीमती चीज़ है। हज़रत हुज़ैफ़ा ने कहा कि सहाबा के ज़माने में तो मेरा मामला ऐसा था किसी से भी सौदा कर लेता, वो ला कर के दे देगा, एक रुपया होगा तब भी वो आएगा मेरे पास, भाई आपका एक रुपया, अब तो मुझे डर लगता है मामला करते हुए बंदा लाएगा ही नहीं, खा के भाग जाएगा। किसी को आप सौदा कर लो, कर्ज दे दो, तो दे दिया, अमानतदारी है ही नहीं लोगों के अंदर। तो फरमाया कि अमानत जब रखी जाए तो अमानत का ख्याल करे, और नहीं ख्याल कर रहा ये मुनाफिकों की अलामत होती है, मुनाफिक होता है, यानी अमली अखबार से मुनाफिक होता है, इज्जत तो मेरा खान। दूसरी बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई जब बोले तो झूठ बोले। झूठ क्या होता है? झूठ ये होता है कि जो बात नहीं कह चाहिए उसको कहते कह चाहिए, खिलाफ वाकया बात कहे उसको झूठ कहते हैं। हम लोग बचने के लिए झूठ का सहारा लेते हैं, हकीकत यह है कि अल्लाह ने सच में नजात रखी, बच जाएंगे उस वक्त, लेकिन बाद में हलाकत है सच्चाई में।
अल्लाह कुरान में फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा वकूनू मअस्सादिकीन, के झूठ में हलाकत है ए लोगों, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। सच्चों के साथ हो जाओ, हुजूर का लक़ब सादिकुल अमीन, सच्चा अमानतदार, कभी झूठ नहीं बोले, फौरी फायदा हो तब भी हमें नहीं चाहिए, सच बोलना है। कोई गलती हो गई कि हमसे ये गलती हो गई, सही बात थी, ये मैंने किया है ये काम, तो सच्चा आदमी है तो वो अपनी इस्लाह करेगा, फिर वो अच्छे से अच्छा बनता चला जाएगा। तीसरी सिफत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, जब अहद करे तो अहद को पूरा ना करे, अहद तोड़ दे, कल दे दूंगा पक्के में, फिर कल का अब कल की बात है, फिर एक साल तक वो उसका कल नहीं आता बंदे का, तो वो वादा क्यों करता है, बस टालने के लिए कि इसको आज तो टाल दो किस तरीके से। अब उन्हें देखा अभी कई चीजों का मामला यही देखा हमने, कल कल कई दिनों से चला रहा है बंदा, उसका कल अभी तक भी नहीं आया, तो वादा पूरा ही नहीं करते हैं। एक शेख अली तंतावी रहमतुल्लाह अलैह ने एक लतीफा बयान किया कि मैंने वादा किया एक आदमी से कि वहां मिलना है, तो अब मैं वक्त पर पहुंच गया, वो तो बड़े आलिम थे, मैं वक्त पर पहुंच गया, वक्त से पहले पहुंच गया, मैंने उसका बहुत देर तक इंतजार किया, जितनी देर भी हो सकता उन्होंने बताया आधा घंटा है, वो आया नहीं। अब मैं थक हार करके परेशान होकर के अपने घर आ गया, घर आराम करने लगा, सो गया। अब आ रहा है नींद में, जब ये पहुंच गए आराम फरमाने लगे, खटखटा रहा है, कौन सा तो आपसे वादा नहीं हुआ था, ले बंदे ये वादा हुआ था, आधे घंटे तो वहां तक आया, अब नींद में थकाया, नींद में उठाया, ये वादा फिर जाना रहा है, वादा पूरा करने आया, बड़ा वादे का पक्का निकला। तो फरमाया कि जब वादा करे तो वादे को तोड़ दे, वादा आहदा गदा, तो उसकी अहद शिकनी करता है, वादे को पूरा नहीं करता है, टाइम का ख्याल नहीं करता है, और जब कोई बातचीत होती है, डिस्कस होती है, तो वो फिर बदकलामी करता है, गाली गलौज करता है, फौज गोई करता है, ये सब मुनाफिकान हरकतें हैं। आप देखिए हमारे अंदर है कि नहीं, गाली बकना, टेढ़ी मेढ़ी करना, लड़ाई तो क्या लड़ाई हमारी, तो मजाक भी गाली से खाली नहीं होती है, तफरी भी गाली से खाली नहीं होती है, और अहद का कोई ख्याल नहीं है, झूठ हमारी आदतों में शामिल है, अमानतदारी हमारे अंदर नहीं है। अगर ये चीजें होंगी और आसानी से पैदा नहीं होती, लेकिन ये बहुत मुश्किल से आती है चीजें, लेकिन वाकई वो मोमिन है, ईमान का और अमानत का दोनों का चोरी दामन का साथ है, मोमिन है तो अमानतदार है, वादा पूरा करने वाला है, सच्चा है, नहीं तो फिर वो ईमान के अंदर कमी है इसके। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए, वासिल दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी व अला आलिहि व सहाबीहि अजमाईन। وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع من كنا فيه كان منافقا خالصا، من كانت فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها، إذا أؤمن خان وإذا وعد أخلف وإذا حدث كذب وإذا خاصم فجر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چار باتیں جس شخص کے اندر ہیں وہ خالص منافق ہے،
और किसी शख्स के अंदर उनमें से कोई एक आदत है, उसके अंदर निफाक की एक आदत है, यहाँ तक कि उसको छोड़ दे, वो ये है इज़ातु मिना खाना, जब उसको अमानत सौंपी जाए तो उसमें खयानत करे और जब वो गुफ्तगू करे तो झूठ बोले और जब वो मुआहदा करे तो मुआहदे को तोड़ दे, उसकी खिलाफ वर्जी करे और जब वो बातचीत लड़ाई झगड़ा हो किसी से किसी मामले में डिस्कस हो तो वो बद कलामी करे, ज़बान दराजी करे, गाली और बेहयाई की बातें बोले, तो ये हदीस हमें गौर करने की दावत देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चार बुरी आदतों का जिक्र फरमाया और उनको निफाक से खास मंसूब फरमाया और फरमाया कि वो निफाक की सिफात है। चार बातें हैं गोया के 100%, जिसके अंदर एक है तो एक आदत है तो गोया के 25% निफाक, किसी के अंदर दो है तो 50%, तो इसी हिसाब से वो मुनाफिक है। वैसे मुनाफिक तो दो तरह के उलमाए किराम ने बताए हैं, असल जो मुनाफिक है उसके बारे में तो कुरान शरीफ में फरमा दिया इन्नल मुनाफिकीन फी दर्किल असफल मिनन नार, कि मुनाफिकीन जहन्नम के सबसे निचले तबके में होंगे और उनको मुनाफिक कहते हैं कि जो जाहिर में मुसलमान हो जाए और कलमा पढ़े और अंदर से वो मुसलमान ना रहे, अंदर कुफ्र छुपाए, और ये तो कुफ्र से भी बड़ा जुर्म है धोखा देना। तो ये मदीना मुनव्वरा में ये बीमारी जाहिर हुई थी, मक्का में नहीं था निफाक, मक्का में या तो मुसलमान होता आदमी या काफिर रहता, क्योंकि जो मुसलमान होता था वो बेचारा रिस्क लेता था और वो ख़तरा मोल लेकर के इस्लाम कबूल करता था, और सब लोग तो कुफ्फार मुशरिकीन थे। मदीना मुनव्वरा में इसलिए नया गिरोह पनपा कि इस्लाम को ताकत मिलने लगी, इस्लाम को ताकत मिलने लगी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा निज़ाम मुतय्यन कर दिया, मुआहदे कर लिए, अब सब लोग इस्लाम का मान गए दबदबा। तो अब कुछ लोग वो हुए कि जो अंदर से नहीं चाहते थे मुसलमान होना लेकिन कुछ फवाइद हासिल करने के लिए इसमें शामिल हो गए, इस्लाम को ताकत हासिल है तो हम भी शामिल हो जाए, तो उन लोगों की बुरी सिफात हुआ करती थी। तो वो ये चार बातें, तो अब कोई आदमी ऐसा है तो हम नहीं कहेंगे उसको कि मुनाफिक है उस माने के एतबार से, बल्कि अब वो निफाक अमली तौर पर कहेंगे, क्योंकि अंदर अकीदे का हाल हमें नहीं मालूम तो कि वो मुसलमान है कि नहीं। लेकिन ये हदीस बताती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निफाक की सिफात फरमाया है कि ऐसे शख्स की सिफात होती है ये चार सिफात। अब वो हमें देखना चाहिए कि हमारे अंदर है या नहीं है, और उसके बरखिलाफ वो मोमिनाना सिफात है, तो वो कौन सी सिफात है, इज़्ज़तु मिना खाना, जब उसको अमानत सौंपी जाए तो वो खयानत करे, बहुत
इसकी सिफत जो है यानी अमानतदारी ये मोमिनाना सिफत है और खयानत ये मुनाफिकाना सिफत है। जाहिर है मुनाफिक खयानत क्यों करता है, क्योंकि अंदर से वो मुनशरे नहीं है, तो कोई भी बात उसको आप देंगे तो वो उस पर खरा नहीं उतरेगा, इसलिए वो खयानत करता है। अमानत उर्दू में बोल लिया जाता है लफ्ज तो उसको महदूद मायने में लिया जाता है। अमानत ये है कि हमने आपको पैसे दे दिए, पर्स दे दिया, ये हिसाब हम इस्तिंजा करने जा रहे हैं या वहाँ खोला लेने जा रहे हैं, आप हमारा ये पर्स रख लीजिए, तो अब उसमें से आप एक नोट निकाल लिया, तो ये खयानत हो गई। और वो आपने महफूज रखा और वैसा का वैसे ही दे दिया, तो ये अमानतदारी है, इसको हम लोग अमानत समझते हैं। कोई भी चीज़ हो भी आपकी अमानत लीजिए साहब, लेकिन अरबी में अमानत बहुत आम मफहूम है। अमानत मतलब भरोसा, अमीना से बना है इत्मीनान, तो आपके ऊपर कोई भी भरोसा किया जा रहा है वो अमानत है। कोई भी भरोसा, जैसे आपसे हमने राज की बात कह दी तो वो अमानत हो गई, अल-मुस्तशार मुक्तमन। अब ये सिफत होती है, क्वालिटी होती है कि किसी ने राज की बात कह दी, अब हमारी चाहे जान निकल जाए चाहे हमारा कितना ही नुकसान हो जाए, उसकी राज की बात फाश नहीं करें। अगर आदमी क्वालिटी वाला है तो मोमिनाना सिफात है, और जो आदमी मुनाफिकाना सिफत रखता है, मुनाफिकाना अमल है उसका, तो भैया एक बात कहें किसी से मत कहना, उन्होंने राज की बात बताई है, हमें भी है खुला का राज है, किसी को मत बताना था, फिर वो भी कहेगा एक बात बताए किसी को मत बताना, फिर तो सब जगह कह जाएगा, उसने सोचा मैंने तो एक ही आदमी को बताया। तो ये मुनाफिकाना अमल है, ये मशहूर, ये भी राज की अमानत है हम बता रहे हैं। अमानत बड़ा आम लफ्ज है, और अमानत ये भी है मशवरा करने आया कोई, तो अमानत है ना भरोसा आप पर कर रहा है, अमीना निडर होना हो जाना भरोसा कर रहा है, अब आप पर एतमाद कर रहा है, ये अमानत है, आपको अमीन बनाया उसने। अब आपने समझा के इसके लिए तो ये फ़ायदेमंद चीज़ है, उसने कहा मैं वहाँ जाऊँ कि नहीं जाऊँ, कहीं जाने के लिए उसने पूछा। अब आपने सोचा कि यार ये वहाँ जाएगा तो वहाँ तो मैं भी जाता हूँ, वहाँ मेरा भाई भी जाता है, तो फिर उसका नुकसान हो जाएगा, ये यही वहाँ के फवाइद हासिल कर लेगा, तो उसको समझ में तो आ रहा था कि वहाँ जाना इसका फ़ायदेमंद है, तो कहने लगा कि मैं जाऊँ मैं जाऊँ नुकसान हो जाए, और क्यों उसने दे दिया, उसका नुकसान है ना, उसके भाई का नुकसान है, तो उसने ऐसा उसको बना के पेश किया था, तो मशवरा दिया। तो अब आप चाहे आपका नुकसान हो, आपके किसी का भी नुकसान हो, उसके हक में क्या मुफीद है, जब वो आपके ऊपर एतमाद जाहिर कर रहा है तो उसको ऐसी राय दें कि जो उसके हक में बेहतर है। ये अमानत है, शादी करने के बारे में आ रहा है, नवा शादी करो कि नहीं करो, तो सही राय दीजिए आप उसको, उसमें तो गीबत की भी इजाज़त है, क्यों, क्योंकि आप कहेंगे मेरे को बड़े अल्लाह वाले पहले गीबत नहीं करूँगा, शादी कर ली पूरी जिंदगी तबाह हो गई, आप उसमें कह सकते हैं अगर वो आदमी ठीक नहीं है या कई लोगों के पैसे खा के भागता है और वो ऐसा है ऐसा है, उसको धोखा दे दिया उसको धोखा दे दिया, हमारी बेटी फंस जाएगी, बताना क्या पड़ेगा आपको, वहाँ गीबत तो एक वक्ती गुनाह है, ऐसे मौके पर तो जायज़ है, कोई मामला करने आया कि नहीं करना भी है, आदमी ठीक नहीं है, तो ये अमानतदारी है कि जब वो आपके ऊपर भरोसा कर रहा है तो आप सही बात कह रहे हैं। तो अमानत का मसी मफहूम बता रहे हैं,
अरबी के लिहाज से इसको अमानत नहीं समझते। और अमानत ये भी है कि आपको खजांची बनाया किसी कमेटी का, मस्जिद का खजांची बनाया, अपने कतर बेवंत कर दी, आपको मुतवल्ली बनाया, अब आप सामान इधर उधर जाया कर रहे हैं, आपको मुअल्लिम बनाया, आप घंटे छोड़ रहे हैं, तो ये भी अमानत दी गई है ना, ये अमानत है। कोई भी ओहदा दिया गया है, कोई भी, अब वो आदमी उस ओहदे को पूरा करे, ये सारी चीजें अमानत आ रही है। तो मुनाफिक होता है वो किसान से मिलता है, कोई भी काम में जाया कर देगा, आप कोई काम संभलाए नहीं अदा करेगा, मशवरा गलत देगा, राज की बातें फाश कर देगा, कोई भी चीज देंगे उसमें आदि काट के दे देगा आपको। अब हमारे अंदर है कि नहीं होता है, क्वालिटी है, आदमी को भरोसा आप पर खरा उतरना चाहिए, ये है ईमानी क्वालिटी। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाता है وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ कि वो मोमिन वो अपनी अमानतों और अपने अहदों की रियायत करते हैं, अपनी अमानतों और अपने अहद की रियायत करते हैं। और अमानतदारी का तो मफहूम ये है कि अल्लाह की अमानत ही पूरा दीन है। इन्ना अरदना अमानता, अल्लाह ने फरमाई अमानत हमने ज़मीन व आसमान के सामने पेश की, उन्होंने अल्लाह से हाथ जोड़ा, नहीं संभाल पाई, पहाड़ ने कहा नहीं संभाल पाई, इंसान ने संभाल लिया, ये अल्लाह ताला ने ली कुरान शरीफ में फरमाया है, रख दीजिए अल्लाह ताला हम संभाल लें। तो ये मतलब अल्लाह ने ये अजमत बताई है इसकी कि ये दीन इतना अजीम है, पहाड़ नहीं संभाल पाए इसको, तुमने ले लिया है। अभी सारी अमानत है, नमाज अमानत है, रोज़ा अमानत है, अल्लाह की अमानत है। बेशक अब आदमी अमीन होता है, मोमिन, अल्लाह ने जो हमें अमानत दी है उसको अदा करना है, लोगों की अमानत अदा करना है। तो ईमान और अमानत चोली दामन के साथ, ईमान और अमानत, ईमान के साथ अमानत, बेईमानी खयानत, इसीलिए मुनाफिक की सिफत है खयानत। आदमी की क्वालिटी होती है, अमीन आदमी नहीं मिलता। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हमने दो हदीसें हुज़ूर से सीखी, एक तो देख ली है और एक का इंतज़ार कर रहा हूँ और देख रहा हूँ कहाँ तक मामला पहुँचेगा। हुज़ूर ने बताया कि अमानत लोगों के दिल की गहराई में उतर गई, और फिर कुरान और हदीस से उन्होंने सीखा तो और अमानत आई। दोनों का ये हदीस हमने, ये हुजूर की ये बात का मुशाहिदा किया सहाबा में, ऐसी अमानत थी कि जान निकल जाएगी लेकिन खयानत नहीं होगी, वो आदमी अपनी क्वालिटी का ख्याल करेगा, सहाबा के पास थी अमानत। बिल्कुल लगे हुजूर ने फिर बताया कि अमानत निकलेगी लोगों के दिलों से, रात में सोएगा अमानत निकलेगी, लेकिन ये घपले आप देखते हैं, घपले लाखों करोड़ों के गबन जो होते हैं तो क्यों होते हैं, अमानत नहीं होनी चाहिए। अगर अमानत है तो आदमी भूखा मर जाएगा लेकिन एक सिक्का नहीं इस्तेमाल करेगा, उम्मत का, कौम का, उसका है कोई आदमी। तो उन्होंने हजरत हुज़ैफ़ा बताया कि अब तो ये ऐसी निकल रही है ये अमानत कि मुझे अब तो भरोसा ही नहीं है किसी पर, मामला करूँगा तो डर लगता है, बंदा जो है ये मामला जो करूँगा तो वो अदा करेगा कि नहीं, कर्ज दे दूँगा तो वापस देगा कि नहीं, सामान ले जा रहा है इसका पैसा देगा कि नहीं, कोई भी मामला करते हुए डर लगता है। सहाबा में ऐसा था, कोई किसी से भी मामला कर ले दिया, कोई ख़तरा नहीं। अभी देखिए आप बातें, हम तो खुद कहते हैं कि भरोसा किसी पर होता ही नहीं, सब लोग ऐसी बात की मुकर गए। तो ये है अमानत का ख्याल, अगर अमानतदारी होती तो भरोसा होता, अमानत के साथ तो भरोसा होता, अभी है किसी पर भरोसा नहीं कर सकते। और सही बात ये, चालाक भी होना चाहिए आदमी को, ऐसा धोखा देने के लिए तो ऐसा बनते हैं, बाद में सब खत्म कर देते। तो
ये अमानतदार है। इज़ा तो मेरा खाना और इज़ा आहदा वगैरह, वादे का पासो लिहाज करता है मोमिन, जो आपसे मुआहदा हो गया अब तो मुआहदे का ख्याल करना है। अब तो हम तो मुआहदा करते हैं टालने के लिए, अरे एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको दे देंगे साहब, ऐसी पक्की बात करते हैं बस। वो तो अगला हफ्ता के तो अगले हफ्ते में, बस अगले हफ्ते में, फिर वो तो सालों गुजर जाते हैं, वो नाम ही नहीं लेता उसको पूरा करने का, निभाने का नाम ही नहीं लेता। तो सारे काम हमारे बेवक्त होते हैं, वादे के कोई काम ही नहीं होता है। मुसलमानों की खास शिकल मुनाफिकाना हरकतें आ गई है हमारे अंदर। तो कोई किसी को टाइम दिया, अली तंतावी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, उन्होंने अपनी हयात लिखी, एक बड़े आलिम गुजरे शाम के, मैंने वक्त दिया था उनको साहब को, अब मैं अपने वक्त के मुताबिक और पहले ही पहुँचता है आदमी जो मुआहदे का पाबंद होता है, तो पहुँच गया, वो आया ही नहीं बंदा। तो जितनी देर में उन्होंने बताया, इतना इंतज़ार किया मैंने, नहीं आया, और वो वहाँ एक घंटा भी रुके होंगे बेचारे, मादे के पाबंद थे, कहने लगे फिर मैं आ गया अपने घर, जो भी हो गया सो गया है जो भी हो। अब वो आ रहा है बंदा नींद में बेचारे, खटखट आ रहा है, कौन फुला साहब आपसे वादा नहीं हुआ था? ले बंदे वादा हुआ था, एक घंटे तो वहाँ इंतज़ार करवाया, अब यहाँ आधी नींद ने खत्म करा कि वादा को पूरा करने आ गया, बड़ा वादे का पक्का लगा। तो चार घंटे बाद कह रहा वादे का, मैंने वहाँ इंतज़ार किया, वो ये मुआहदा है। तो उन्होंने हंसाया है, वो इस अंदा अदब लिखते हैं बहुत बढ़िया अरबी में, तो वो पढ़ते हैं लोग, मज़ा आता है। तो ऐसे वाक़ात बयान करते हैं, तो लोगों के साथ ऐसे लताइफ पेश आते हैं हमारे। तो ये क्वालिटी है आदमी की, क्वालिटी होनी चाहिए, दो मिनट पहले पहुँच जाए इस वादे के मुताबिक। तो जब मोमिन मुआहदा करता है तो उसको पूरा करता है, वो जो कुरान शरीफ में अल्लाह ने कहा, ले अमानती हूँ वाहदी राहूँ, अपनी अमानतों और अहदों की पाबंदी करते हैं, पासो लिहाज करते हैं, मुनाफिक नहीं करता है। तो दूसरी सिफत है। तीसरी सिफत है पैदा हट दस कदबा, के जब बोलता है तो झूठ बोलता है। झूठ क्या होता है? जो बात हुई है उसके खिलाफ बात कहना है झूठ। तुमने कर लिया ये काम, हाँ हो गया, लाओ ही जब आप मुसल्लत हो गए, अरे चाबी नहीं मिल रही है, तो ले ये चाबी वाला आ गया, खोल के दे, देखा तो सादा चीज, आप तो कह रहे थे हो गया, अरे वो हो जाएगा। वैसा बोलता है तो झूठ बोलता है, मक्कारी, क्योंकि मक्कारी होती है मुनाफिक में, मक्कारी होती है, तो झूठ नहीं, मोमिन झूठ नहीं बोलता है, सच्चा होता है। या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिकीन, ईमान वालो अल्लाह से डरो सच्चों के साथ हो जाओ। काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सच बोला, 50 रातों तक बाइकाट हुआ उनका, तो गज़वे में नहीं गए थे, लंबा वाक़िया है। तो मुनाफिकीन ने सर में आकर के कह दिया, हजरत मेरी बीवी बीमार थी, हजरत मेरा बच्चा मरने वाला था, जाऊँगा कोई बात नहीं। काब बिन मालिक ने